हेलो दोस्तों, डॉगनिक कैफ़े में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर डॉग को खांसी हो जाती है तो उसके लिए अपन कौन से मेडिसिन दें, क्या ट्रीटमेंट है, उसके लक्षण क्या है, तो दोस्तों इसी पे बात करेंगे। तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को भी दबा दीजिए। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, डॉग्स को खांसी होने के कुछ कारण रहते हैं। अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो भी डॉग को खांसी हो सकती है, वायरल इन्फेक्शन है तो भी हो सकती है, या कुछ डॉग्स के गले में कुछ अटक गया है, कुछ तरह से अटक गया है, तो बार बार डॉग क्या है कि हैकिंग करता है, कुछ निकालने की कोशिश करता है, तो भी हो सकती है। तो दोस्तों, आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि अगर आपके डॉग को खांसी हो रही है, सबसे पहले ये चीज़ वॉच करें कि कहीं कुछ ऐसी चीज़ गले में फंस तो नहीं गई है। सबसे पहले आप ये चीज़ वॉच करें। और दूसरा क्या है कि अगर डॉग्स को खांसी हो रही है, वो रात को पूरे रात भर खांसी करता रहता है, तो जिससे क्या है कि आप भी परेशान रहते हैं और डॉग भी परेशान रहता है। तो इसलिए डॉग्स को मेडिसिन देना, वेटरनरी को दिखाना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों, हमने एक सामान्य खांसी के लिए पीछे एक वीडियो बनाई थी, होम रेमेडीज़ पे भी अपन कौन से जो घरेलू नुस्खे हैं जिनसे डॉग्स की खांसी अपन ठीक कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। पर दोस्तों, आज बात करते हैं मेडिसिन की, कि अगर डॉग्स को सामान्य खांसी है, कैनल कफ नहीं है, कोई अन्य इन्फेक्शन से नहीं है, तो अपन क्या है कि डॉग की खांसी घर पे ही ठीक कर सकते हैं। जिसके लिए एक मेडिसिन आती है डाबर हनीटस नाम से, जो एक तरह से कफ रेमेडी है। और पूरा इसका जो मेडिसिन का आयुर्वेदिक फ़ॉर्मूला है, जिसके अंदर हनी है, तुलसी है, मुलेठी है, इस तरह से खूब सारे इंग्रीडिएंट्स इसके अंदर मिले हुए हैं। सब आयुर्वेदिक फ़ॉर्मूले से हैं, डॉग्स में कोई इसका नुकसान भी नहीं है। तो दोस्तों, ये सिर्फ़ देने से क्या है कि डॉग्स में खांसी दूर हो जाती है। 3 से 5 दिन देवें। सामान्य खांसी है तो वो नॉर्मल ठीक हो जाती है, डॉग को आराम आता है। अगर आपको लगता है कि फिर भी खांसी ठीक नहीं हो रही है, तो आप तुरंत अपने जो नज़दीकी जो वेटनेरियंस हैं उनको दिखाएँ। अब दोस्तों, बात करते हैं कि ये मेडिसिन डॉग्स को देनी कैसे है। दोस्तों, अगर बड़ा डॉग है, 20 किलो से ऊपर है, तो उसको आप 2 चम्मच सुबह, 2 चम्मच शाम को देवें। और अगर आपको लगता है कि खांसी ज़्यादा है, तो आप दोपहर में भी इसको रिपीट कर सकते हैं। अगर छोटा डॉग है या 3 मंथ से ऊपर डॉग है, या 3 मंथ्स के आस-पास जो पिल्ला है छोटा, तो वहाँ पे आप 1-1 चम्मच दे सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि डॉग्स को खांसी में कुछ आराम कम मिल रहा है, तो आप दोपहर को भी रिपीट कर सकते हैं। तो इसके लिए आप 3 से 5 दिन तक ये सिरप देवें। अगर डॉग्स को आराम आ जाता है तो बहुत अच्छी बात है, और आराम आ भी जाता है, ये मेडिसिन बहुत अच्छी है। और अगर फिर भी लगता है कि कोई दिक्कत आ रही है, तो आप तुरंत वेटरनरी से संपर्क करें, ताकि कोई अदर इन्फेक्शन ना हो जिसकी वजह से डॉग्स को प्रॉब्लम आ रही हो। तो दोस्तों, धन्यवाद। आपको हमारी जानकारी कैसे लगी, तो आप ज़रूर बताइएगा। थैंक यू।